नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त निशांत चौहान। आज हम आपको देखिए गाइज इस सुजू गाड़ी के बारे में बताते हैं, कुछ एसी के बारे में। तो गाइज इसमें दिक्कत आ रही है कूलिंग की, और ये काफी दिनों से परेशान है भैया। तो गाइज इसमें क्या है, कूलिंग वगैरह नहीं कर रहा और अंदर से एक साउंड आ रहा है इस टाइप में गाइज। और गाइज इसका देखिए हमने पूरा डैशबोर्ड खोल रखा है, ये दिखा देते हैं आपको एक बार। ये देखिए गाइज, ये पूरा इसका डैशबोर्ड ओपन कर रखा है। तो गाइज इसमें कूलिंग कॉइल वगैरह हमने प्रॉपर बाहर निकाल लिया है, और आपको ये भी दिखा देते हैं किस तरीके की होती है गाइज इसमें कूलिंग कॉइल। ये देखिए गाइज।